मैंने ये आज एक केले के पेड़ में एक चिड़िया फूल लेकर बैठा हुआ बनाया है। तो आप लोग को कैसे लगा, सब्सक्राइब कर दीजिए, ये वीडियो कमेंट कर दीजिए। आइए, ये बनाने में बहुत मेहनत लगते है, तो इसलिए ऐसा वीडियो में आप लोगों को देता रहूँगा, एंटरटेनमेंट करते रहूँगा, सिखाते रहूँगा। मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। आगे भी मैं ऐसे वीडियो बनाने वाला हूँ। आप लोगों को कैसा लगा ये आप देख सकते हो। चिड़िया फूल लेकर जा रहा है।